हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है यूट्यूब चैनल DRX मैन ठाकुर पर। आज हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपकी भी छाती में बलगम जमा हुआ है तो आप कुछ ही चीजें करके आप अपने बलगम को पतला करके निकाल सकते हैं। आपको करना क्या है, एक नींबू लेना है, गैस पे उसको थोड़ा सा भूंज लेना है। भूंजने के बाद एक चम्मच में थोड़ा सा नींबू का रस, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा शहद और थोड़ा सा काला नमक, इसको मिक्स करके चाट चाट के खाना है। आपको ये 2-3 बार करना है और आपकी छाती का बलगम पतला होके आसानी से निकल जाएगा और आपकी खांसी में भी आराम मिलेगा। थैंक यू।